आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि i12 ईयरबड्स की बैटरी बैकअप 2 गुना कैसे बढ़ाएं और वो काफ़ी अच्छे से काम करेगा। तो आप देख सकते हैं, हम सबसे पहले इसके खोल लेते हैं। इसको खोलने के बाद इसके ईयरबड्स को हम निकाल लेंगे अच्छी तरीके से। फिर इसका बैटरी हम पहले से निकाले हैं, इसलिए वीडियो में ज़्यादा टाइम बर्बाद ना हो। उसको अच्छे से कट कर लिए थे उसके तार को। फिर हम एक दूसरा ईयरबड है जो कि मेरा काफ़ी अच्छा ईयरबड्स था, करीब 2500 का ईयरबड्स था रियलमी का, और वो ख़राब हो चुका है, इसलिए हम उसके बैटरी को निकालेंगे। इसका भी तार हम पहले से ही काटे थे और उसको आपको अच्छे से छील लेना है। छीलने के बाद अब देखिए, हम ये वाला बैटरी को अपने i12 में वायरिंग अच्छे से कर देंगे। और ध्यान रखें कि इसके वायर एक में छुआने नहीं चाहिए, नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है और आपका ईयरबड खराब हो सकता है। तो हम आपको चेक करके भी दिखा चुके हैं कि काम करने लगा है। अब इसको अच्छे से टेपिंग कर देना है, इसलिए बैटरी आपका इधर उधर ना करे। फिर इसको हम अच्छे से जोड़ देंगे और आपकी ऐसा किसी भी ईयरबड के साथ कर सकते हैं जिसका बैटरी ख़राब हो चुका है। ये मेरा ज़्यादा बैटरी नहीं चलता था, लेकिन अब 3 से 4 दिन आराम से चल सकता है। देख सकते हैं आप, ये अच्छे से जल भी रहा है। अब अच्छे से हम इसको 3-4 दिन आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, बढ़िया हो गया।